व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेल्थ ज़िंदगी चैनल में मैं अब्दुल शफीक खान रायपुर छत्तीसगढ़ से आप तमाम दोस्तों का इस्तकबाल करता हूं और अल्लाह से आप लोगों को स्वस्थ रहने की दुआएं मांगता हूं। अल्लाह आप लोगों को खैर आफियत से रखे। दोस्तों, मेरा जो आज का नुस्खा है वो सफ़ेद दाग और कुकर खांसी, यानी कि जिसको इंग्लिश में कफ कुकर बोला जाता है, उसी पर है। तो मेरे वीडियो को आखिरी तक देखें, समझें और मेरे बताए हुए नुस्खे से फ़ायदा उठाएँ ताकि आप लोग फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो को आखिरी तक एंडिंग तक देखें, समझें, मुझसे बार बार कमेंट में सवालों जवाब न करें और इसी के साथ साथ मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन करना न भूलें। घंटी वाला बटन जो आल का है उसको ज़रूर दबाएं ताकि मैं जब यूट्यूब पर अपना वीडियो अपलोड करूं तो मेरा वीडियो आप तक फ़ौरन पहुंच सके। और वीडियो को शेयर भी करिए ताकि आप लोगों के साथ साथ दूसरे भी फ़ायदा उठा सकें। तो दोस्तों, चलिए मैं नुस्खे की तरफ आता हूँ। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये केले का दरख्त है, केले का पेड़ है। इसको सफ़ेद दाग में कैसे इस्तेमाल करना है, आप इसके पत्तों को तोड़ लीजिए, धूप में सुखा लीजिए, साए में खुश्क कर लीजिए, वो आपकी मर्ज़ी है। इसको खुश्क होने के बाद आप जब ये सूख जाए तो इसकी केले के पत्तों को आप जला लीजिए और राख बना लीजिए। जब राख बन जाए तो आप तिल का तेल लीजिए। तिल का तेल लेने के बाद इसको राख को उसमें मिला दीजिए। अब आपको करना कैसे है कि जैसे मान लीजिए एक पेस्ट बनाना है, न ज़्यादा गाढ़ा हो न ज़्यादा पतला हो, आपको एक क्रीम की तरह बनाना है। इसको बनाने के बाद अगर आप वज़न इसका करें कि 100 ग्राम अगर इसका वज़न है तो मुर्दा शंख जो आपको पंसारी दुकान में मिल जाएगा, आप वहाँ से ले लीजिए। सुनहले कलर का होता है। अब अगर 100 ग्राम इसका वज़न है तो आप 10 ग्राम मुर्दा शंख उस पत्थर को पीसकर इसमें मिला दीजिए। मिलाने के बाद आपको जिस जगह सफ़ेद दाग है वहाँ लगाइए तो सफ़ेद दाग कुछ ही दिनों में ख़त्म हो जाएंगे। और एक काम और करिएगा कि अनार की पत्तियों को आप ले लीजिए, तोड़ लीजिए और उनको धुल के साए में खुश्क कर लीजिए और उनका पाउडर बना लीजिए। जिसको सफ़ेद दाग हैं तो ये केले के जो आप क्रीम तैयार किए हैं उसको लगाना भी है और एक एक चम्मच सुबह शाम दोपहर उसको सफ़ेद दाग वाले को केले का उसके जो अनार की पत्तियों का जो आप सपूप बनाए हैं उनको खिलाना भी है। पानी के साथ खुश्क करना है उनको, साए में धूप में नहीं सुखाना, आप ये याद रखना। और इसके साथ साथ मैं ये भी बताता चलूँ कि सफ़ेद दाग वालों को अगर 2 साल 3 साल ज़्यादा हो गए हैं तो वो सफ़ेद दाग ठीक नहीं होते। आप कितना भी पैसा बर्बाद कर लो, साल 6 महीने के जो दाग हैं इंशाल्लाह इससे वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। आपको 2 महीने 4 महीने 6 महीने जो भी लगेंगे लेकिन ख़त्म हो जाएंगे। और परहेज़ आपको लाजमी करना है। परहेज़ क्या करना है मैं बता दे रहा हूँ। मछली, अंडा, दही, ज़्यादा नमक का सेवन न करें, मटन का भी इस्तेमाल ज़्यादा न करें। और जब ये क्रीम को आप लगाएं तो कम से कम आधा घंटा धूप में बैठें। जिस जगह सफ़ेद दाग है उस अंग को खोल के आधा घंटा धूप में बैठें और तो उसके बाद जो है फिर हट जाएं आप धूप से। ऐसा आप सुबह शाम कर सकते हैं। तो ये तो हो गया सफ़ेद दाग के लिए परहेज़ लाजमी करें। और दूसरी चीज़ मैं कुकर खांसी की तरफ आता हूँ। इसके पत्तों को, केले के पत्तों को आप तोड़ लीजिए, तोड़ने के बाद सुखा लीजिए। सुखाने के बाद आप धूप में सुखाइए, साए में खुश्क करिए, वो आपकी मर्जी। उसके बाद आप इसकी जो राख निकलेगी, जिसको कुकर खांसी है, कुकर खांसी पर आप जानते हैं कि बच्चों को ये ख़ास तौर से होती है और ये रात में यानी कि सुबह होते होते 4-5 के दरमियान, जब सुबह का 4-5 बजता है तो बच्चे को बेतहासा खांसी आती है। यहाँ तक कि बच्चा कै जब तक नहीं कर देता तो उसकी उल्टियाँ खांसी बंद नहीं होती जब तक वो उल्टी नहीं करता। तो उल्टी करने पर उसकी खांसी बंद होती है। तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन नुस्खा है ये। आप इसके पत्तों को जलाइए, राख बनाइए। राख उस बच्चे को एक रत्ती आपको सुबह शाम चटानी है। खांसी आए या ना आए उससे मतलब नहीं है, आपको चटाना है एक रत्ती सुबह शाम। तो कुकर खांसी बहुत ही एक वो है कि बच्चे की हालत ख़राब कर देती है। तो दोस्तों, ये मेरा आज का नुस्खा था, आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आप लोगों को 100% रिजल्ट मिलेगा। इसी के साथ मैं आप लोगों से इजाज़त लेता हूँ। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जय हिंद, जय भारत।